हर रात पुराने मंदिर के ऊपर एक लाल पंखों वाला पक्षी बैठता था। गांव वाले कहते थे, जो उसे देखेगा उसकी परछाई उससे हमेशा के लिए अलग हो जाएगी। एक युवक ने सच जानने की ठानी। वो रात को गया, कैमरा उठाया और फोटो ली। फ्लैश, पक्षी गायब और उसकी परछाई वहीं खड़ी रह गई। सुबह गांव में दीवार पर वही फोटो थी, जिसमें युवक नहीं, सिर्फ उसकी परछाई थी। अब वो लाल पक्षी हर रात उसी फोटो के साथ उड़ता है। अगर कहानी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।